स्विफ्ट गाड़ी है, सस्पेंशन का काम चल रहा है गाड़ी का। और ये इसका पुराना स्टीयरिंग रैक पड़ा हुआ है। ये पुराना स्टीयरिंग रैक है, ये रैक सारा सारा फ्री हो गया है, चलती थी गाड़ी का फ्री हो गया रैक है। इसके अंदर एक पानी देखिए, पानी कहाँ पे घुसा हुआ है इसके अंदर, पानी था इसके अंदर। और ये इसका पुराना चिमटा है, ये सारा सारा बालन ख़राब हो गया इसका। इसका पीछे बुश कट गया है। और यहाँ पर इसका न्यू लिंक रॉड डाल दी है, ये न्यू लिंक रॉड डाल दी है, ये न्यू स्टीयरिंग रैक डाल दिया है कंप्लीट। और यहाँ के नए बुश डाल दिए, कट बुश। ये इसके पुराने बुश है, क्या हालत होगी इन बुशों की। और यहाँ इस साइड न्यू चिमटा डाल दिया है, एक चिमटा ख़राब है उसमें, एक चिमटा ठीक था। स्विफ्ट गाड़ी है डीजल। स्विफ्ट गाड़ी का काम हो गया, न्यू स्टीयरिंग रैक डल गया, न्यू लिंक रॉड डल गई, न्यू शॉकर किट अमाउंट। और यहाँ पर न्यू ये लोअर आर्म डल गया, कट पुश नहीं डल गए, लिंक रॉड नहीं डल गई। फेस लगाने के इसके टूल चल गए गाड़ी के। यहाँ पर इसके भी नए शॉकर, न्यू लिंक रॉड किट अमाउंट और अपना स्टीयरिंग रैक न्यू डल गया। यहाँ पर पिछले न्यू लेदर डल गए इसके, और रियर शॉकर लेदर और शॉकर। इस साइड पे इसके लेदर और शॉकर, बाकी फेस लगाने के लिए इसकी ड्रम और तवे चल गए। स्विफ्ट गाड़ी है पेट्रोल। तीन 3.5 लीटर, 3.5 लीटर। स्विफ्ट गाड़ी के सामने ये फेस हो के आ गए हैं ड्रम, अगले इसके फेस हो गए ड्रम।